মূর্খ তৃণমূল জানে না শ্রী চৈতন্য দেব এই আওয়াজ তুলেছিলেন নদিয়া নগরে তিনি নদীয়া থেকে তমলুক হয়ে পুরী পর্যন্ত গেছেন হরে কৃষ্ণ হরে রাম বাংলা থেকে উঠেছে রাম আস্থার প্রতীক আমি জায়গা সংগ্রহ করেছি বাকিটা লাগবে না এখানকার লোকের অর্থনৈতিক অবস্থা ভালো না এই মন্দির করার জন্য লোক তৈরি দশটা লোক আসবে তৈরি করে দিয়ে চলে না। মানে ব্রাহ্মণ কত পশু সূত্র এইটাই তো করেন আমাদের কার সেন্সাস হবে কেন আপনি অন্যদের কার সেন্সাস করেন না কেন ওদের মত তো সিআর শূন্য আছে আপনি বলেন কেন হিন্দি ভাষী বিজেপি ওদের মতো তো উর্দুতে বলে বাংলায় বলে বলেন না তো একবারও যে উর্দু স্পিকিং মুসলমান বাংলায় মুসলমান বলেন হিন্দি স্পিকিং গুজরাট বাংলা চালাবে একুশটা রাজ্যে বিজেপি আছে দিল্লি পেয়েছে এখানেও নেব সব হিন্দু রাজ্য

वहाँ कुम्भ भी हो गया है माहौल बहुत तगड़ा है मोदी जी का है, मत जी का तो तो एक रहेगा तो सेफ रहेगा सुधाम चौधरा और बंगाल में तुष्टिकरण का राजनीति से लेकर सरस्वती पूजा से लेकर इस तरीके से राम भक्त के ऊपर हिंदू के ऊपर अत्याचार कर रहा है इसका खिलाफ इस बार अपना ताकत दिखाने के लिए निकल के सड़क में माहौल बिगाड़ने की कोशिश कर रहे हैं बीजेपी नेता से बार बार जा रहा है इस तरीके की जो रोक लगाई जा रही है राम नव ना पर माहौल बिगाड़ने की कोशिश कर रहे हैं है पुलिस तो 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 कर रहा है ममता बनर्जी कर रहा है जो ओरिजिनल हिंदू है वो ममता को वोट नहीं देता बीजेपी कर रहा है हम लम्बे का जुलूस तक निकालने की अनुमति नहीं ये हालत हो गई निकल रहा है वो रोकने वाला नहीं है आज किसी का बाद हिंदू लोग बंगाल में सुनने वाला नहीं है काल हाँ। से जुलूस शुरू हो गया है हाँ। आज सुबह से चल रहा है रात 10 बजे तक चलेगा पीसफुल हाँ। तरीके से चलेगा सर ये शुरुआत हो गई है अब तो देख लिया दस हजार आदमी यहाँ है पीसफुल चल रहा है राम मंदिर उद्घाटन का दिन 2024 जनवरी इसका चीफ मिनिस्टर ने कलकत्ता में मिथिल किया महाकुंभ को मिट्टी कुंभ बताया हिंदू धर्म को खिलाफत कमेटी का प्रोग्राम ईद का दिन गंदा धर्म बताया ये बिगाड़ने का काम चीफ मिनिस्टर और उनकी सरकार कर रहा है सर आप लोगों ने सीधा संदेश दे दिया है कि यहाँ पर जो लोग हैं जो वो हो है वो एकजुट हो रहे हैं आपने कहा भी एक रहेंगे तो एक दो मोदी जी का स्लोगान है ये जमीनी हकीकत है एक रहेगा तो सेफ रहेगा और बांटना मत बांटना मत